आज हम आपको पिप्पली के औषधीय गुणों के बारे में बताएंगे। पिप्पली के इस्तेमाल से आप 1, 2 या 3 नहीं बल्कि अनेक रोगों का इलाज कर सकते हैं। इसके प्रयोग से खांसी, जुकाम, दांतों के रोग, गला बैठना, सांस के रोग, अनिद्रा, हिचकी, दस्त रोकने, चोट या मोच के दर्द में, कोलेस्ट्रॉल कम करने, उल्टी को रोकने, पेट दर्द और कब्ज को दूर किया जा सकता है। इसका प्रयोग प्रसव को आसान बनाने के लिए भी किया जाता है। पिप्पली भारत के गर्म प्रदेशों में उत्पन्न होती है। छोटी पिप्पली भारत में प्रचुर मात्रा में उत्पन्न होती है, लेकिन बड़ी पिप्पली मलेशिया, इंडोनेशिया और सिंगापुर से आयात की जाती है। आइए पिप्पली के फायदे के बारे में जानते हैं। पिप्पली एक जड़ी बूटी है। आयुर्वेद में पिप्पली की 4 प्रजातियों के बारे में बताया गया है, लेकिन व्यवहार में छोटी और बड़ी 2 प्रकार की पिप्पली ही आती है। पिप्पली की लता भूमि पर फैलती है। यह सुगंधित होती है। इसकी जड़ लकड़ी जैसी कड़ी, भारी और श्यामले रंग की होती है। अगर आपको दांत में दर्द है तो 1 से 2 ग्राम पिप्पली चूर्ण में सेंधा नमक, हल्दी और सरसों का तेल मिलाकर दांतों पर लगाएं। इससे दांतों का दर्द ठीक होता है। पिप्पली किसी व्यक्ति को जबड़े से संबंधित परेशानी हो रही हो तो उसे काली पिप्पली तथा अदरक को बार बार चबाकर थूकना चाहिए। इसके बाद गर्म पानी से कुल्ला करना चाहिए। इससे जबड़े की बीमारी ठीक हो जाती है। अगर बच्चे के दांत निकल रहे हो तो 1 ग्राम पिप्पली चूर्ण को 5 ग्राम शहद में मिलाकर बच्चे के मसूड़ों पर घिसने से दांत बिना दर्द के निकल आते हैं। बच्चे को खांसी या बुखार होने पर बड़ी पिप्पली को घिस ले। इसमें लगभग 125 मिलीग्राम मात्रा में मधु मिलाकर चटाते रहें। इससे बच्चों के बुखार, खांसी तथा तिल्ली वृद्धि आदि समस्याओं में विशेष लाभ होता है। अगर जुकाम की शिकायत हो जाए तो पीपल, पीपला जड़, काली मिर्च और सौंफ के बराबर भाग का चूर्ण बना ले। इसकी 2 ग्राम की मात्रा लेकर शहद के साथ चटाते रहने से जुकाम में लाभ मिलता है। इसी तरह पिप्पली के काढ़े में शहद मिलाकर थोड़ा थोड़ा पिलाने से भी जुकाम से राहत मिलती है। गला बैठने पर बराबर मात्रा में पिप्पली तथा हरड़ ले। इसका चूर्ण बना ले और 1 से 2 ग्राम चूर्ण को कपड़े से छानकर मधु मिला ले। इसका सेवन करने तथा इसके बाद तीक्ष्ण मद्य का पान करने से कफज विकार के कारण गला बैठने की समस्या में लाभ होता है। खांसी और सांसों से संबंधित बीमारी में पिप्पली का सेवन लाभ पहुंचाता है। इसके लिए पिप्पली, आंवला, मुनक्का, वंशलोचन, मिश्री व लाख को बराबर मात्रा में लेकर पीस ले। इसे 3 ग्राम चूर्ण में 1 ग्राम घी और 4 ग्राम शहद में मिला ले। इसे दिन में 3 बार नियमित रूप से लेने से खांसी ठीक होती है। इसे आपको 10 से 15 दिन लेना है। विशेषकर पुरानी खांसी व बार बार होने वाली खांसी में यह अत्यंत लाभदायक है। अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो ऐसे में पिप्पली की जड़ का महीन चूर्ण बना ले। चूर्ण की 1 से 3 ग्राम तक की मात्रा को मिश्री के साथ सुबह और शाम सेवन करें। इससे पाचन संबंधी विकार ठीक होते हैं और नींद अच्छी आती है। वृद्ध लोग इसका प्रयोग विशेष रूप से कर सकते हैं। शरीर के किसी भी अंग में चोट लगने या मोच आने के कारण दर्द हो रहा हो तो आधा चम्मच पिप्पली के जड़ के चूर्ण को गर्म दूध या पानी के साथ सेवन करने से तुरंत आराम मिलता है। इससे नींद भी अच्छी आती है। इसी प्रकार दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर प्रयोग किया जाए तो चोट, मोच के दर्द में बहुत लाभ होता है। मोटापे को कम करने के लिए पिप्पली का सेवन लाभदायक होता है। आप 2 ग्राम पिप्पली चूर्ण में मधु मिलाकर दिन में 3 बार कुछ हफ्ते तक नियमित रूप से सेवन करें। इससे मोटापा कम होता है। आपको यह ध्यान रखना है कि मोटापा कम करने के लिए पिप्पली चूर्ण के सेवन के 1 घंटे तक जल को छोड़कर कुछ भी सेवन न करें। जल का भी सेवन तब करना है जब बहुत अधिक प्यास लगी हो। इससे निश्चित तौर पर मोटापा कम हो जाएगा। अनेक लोग कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। आप पिप्पली के सेवन से कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। इसके लिए पिप्पली चूर्ण में मधु मिलाकर सुबह सेवन करें। इससे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा नियमित होती है तथा हृदय रोगों में भी लाभ मिलता है। उल्टी रोकने में पिप्पली का उपयोग काफी फायदेमंद है। पिप्पली, आंवला, मुनक्का, वंशलोचन, मिश्री व लाख को बराबर मात्रा में लेकर पीस ले। इसके 3 ग्राम चूर्ण में 1 ग्राम घी और 4 ग्राम शहद में मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें। इसे नियमित तौर पर 10 से 15 दिन लेने से उल्टी में लाभ होता है। दस्त रोकने में पिप्पली का उपयोग लाभदायक है। बहुत अधिक दस्त हो रहा हो तो पिप्पली को पीस ले। इसकी 2 ग्राम की मात्रा में बकरी या गाय के दूध के साथ सेवन करें। इससे दस्त पर रोक लगती है। पिप्पली के सेवन से पेट के दर्द में लाभ मिलता है। पेट दर्द के लिए पिप्पली और छोटी हरड़ को बराबर मिलाकर पीस ले।
1 चम्मच की मात्रा में सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ सेवन करने पर पेट दर्द, पेट के मरोड़े व बदबूदार दस्त की परेशानी ठीक होती है। पाचन तंत्र विकार को ठीक करने के लिए 250 ग्राम पिप्पली और 250 ग्राम गुड़ का पेस्ट बना ले। इसे 1 किलो गाय का घी, 4 लीटर बकरी का दूध न मिलने पर गाय का दूध में धीमी आग पर पकाएं। जब केवल घी मात्र रह जाए तो इस घी को पाचन तंत्र विकार और खांसी में प्रयोग करें। आपको केवल 1 चम्मच दिन में 3 बार सेवन करना है। इससे लाभ मिलता है। पिप्पली का प्रयोग कब्ज में फायदेमंद होता है। पिप्पली की जड़ और छोटी इलायची को बराबर बराबर में लेकर महीन चूर्ण बना ले। इसे 3 ग्राम की मात्रा में घी के साथ सुबह और शाम सेवन करने से कब्ज में लाभ होता है। दांतों के रोग में पिप्पली, जीरा, कूट, बेर और गाय के गोबर को बराबर बराबर मात्रा में ले। इसे कांजी के साथ खूब महीन पीसकर लेप करें। इससे लाभ होता है। यह शुरुआती स्थिति में ही लाभ पहुंचाता है। बवासीर में लाभ लेने के लिए आधा चम्मच पिप्पली के चूर्ण में बराबर मात्रा में भुना जीरा तथा थोड़ा सा सेंधा नमक मिला ले। इसे छाछ के साथ सुबह खाली पेट सेवन करें। इससे बवासीर में फायदा होता है। पिप्पली, सेंधा नमक, कूट और सिरस के बीजों को बराबर बराबर मात्रा में लेकर महीन चूर्ण बना ले। इसे यानी थूहर या बकरी के दूध में मिलाकर लेप करने से बवासीर के मस्से खत्म होने से लगाएं। सिर दर्द में आराम पाने के लिए पिप्पली, काली मिर्च, मुनक्का, मुलेठी और सौंठ चूर्ण को मिला ले। इसके 2 ग्राम चूर्ण को गाय के मक्खन में पकाएं। इसे छानकर 1 से 2 बूंद नाक में डालने से सिर दर्द ठीक होता है। इसी तरह पिप्पली को पानी में पीसकर लेप करने से भी सिर का दर्द ठीक होता है। इसके अलावा पिप्पली चूर्ण को नाक के रास्ते लेने से सर्दी के कारण होने वाले सिर दर्द से राहत मिलती है। आंख की बीमारी में पिप्पली का खूब महीन चूर्ण बना ले। इसे आंखों में काजल की तरह लगाएं। इससे आंखों का धुंधलापन, रतौंधी व जाला आदि रोगों में लाभ मिलता है। इसी तरह 1 भाग पिप्पली और 2 भाग हरड़ को मिलाकर पानी के साथ खूब महीन पीस ले। इसकी बत्तियां बना ले और इसे पीसकर आंखों में लगाने से आंखों के बहने, आंखों के धुंधलेपन, आंखों में होने वाली खुजली आदि रोगों में लाभ होता है। आप पिप्पली को गौमूत्र में घिसकर काजल की तरह लगाएं। इससे भी रतौंधी में भी लाभ होता है। आंखों की पुतली की बीमारी के लिए 10 से 20 मिलीलीटर पिप्पली काढ़ा बना ले। इसमें शहद मिलाकर गरारा करें। इससे अधिमांस रोग में लाभ होता है। पिप्पली का सेवन लीवर का स्वास्थ्य बनाए रखने में मदद करता है, क्योंकि इसमें पिपेरिन नामक तत्व पाया जाता है जो कि लीवर की कोशिकाओं को स्वस्थ रखकर लीवर के कार्य करने की क्षमता को बढ़ाता है। पिप्पली का सेवन अस्थमा के लक्षणों को कम करने की एक अचूक औषधि है, क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार पिप्पली में कफ को शांत करने का गुण होता है। इसलिए ये कफ को शांत कर अस्थमा के लक्षणों को कम करता है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें ताकि आगे भी ऐसी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें।